with the European literature, Homer's period and Iliad part 2. Okay, in this video we will start with the second part of the story. मैंने last video के अंदर आपको ये सारे Trojan characters बता दिए थे, that King Priam, Queen Hecuba, उनका first बेटा Hector and उसकी wife Andromeda, Cassandra, the Oracle and her husband Aeneas, पेरिस और अलेक्जेंड्रोस, ट्रॉयलस एंड पॉलिक्सेना. ठीक है, ये इनके बच्चे हैं. हमें इनकी स्टोरी अब देखनी है. इसके अलावा जो दूसरे किंगडम्स है लाइक इथाका, मार्मिडॉन्स, हमें उनकी स्टोरीज भी देखनी है, बिकॉज वी हैव टू अंडरस्टैंड द ग्रीक कंप्लीट माइथोलॉजी अलॉन्ग विद द लेजेंडरी कैरेक्टर्स. ठीक है, अब यहाँ पे क्या स्टोरी है वो देखेंगे कि किंग प्रियम एंड क्वीन हेक्यूबा, बिकॉज दिस सिटी ऑफ ट्रॉय इज नॉट वर्शिपिंग गॉड ज़ियस. यहाँ पे मेन गॉड कौन है ग्रीक माइथोलॉजी का? गॉड ज़ियस. लेकिन ये लोग गॉड ज़ियस को पूजा नहीं कर रहे, ये लोग दे यूज टू वर्शिप अपोलो द सन गॉड एंड वीनस गॉडेस ऑफ लव एंड मैरिज. ये इनकी पूजा करते हैं. यहाँ पे ट्रॉय में किसका टेम्पल है? ट्रॉय हैज अ टेम्पल ऑफ अपोलो, नॉट गॉड ज़ियस. तो ये उनको पूजा नहीं करते हैं. जब व्हेन किंग प्रियम एंड हेक्टर हैज अ फर्स्ट सन, किंग प्रियम एंड हेक्यूबा हैज अ फर्स्ट सन हेक्टर, तो हेक्टर वॉज ब्लेस्ड बाय गॉड अपोलो दैट यू विल शाइन लाइक मी, बट यू विल बी विक्टोरियस, यू विल बी विनर, यू विल हैव विनिंग, यू विल विन द बैटल, यू वोंट हैव अ फियर इन योर हार्ट. जब तक तुम्हारे दिल में कोई डर नहीं होगा, टिल देन यू वोंट बी फियरफुल, टिल देन द फियर विल नॉट एंटर इन योर माइंड एंड हार्ट. नो वन कैन डिफीट यू, यू विल बी विक्टोरियस फॉर द होल लाइफ. तो यहाँ पे हेक्टर को ये ब्लेसिंग था, इसीलिए ही वॉज हैविंग द एंडलेस विक्ट्रीज. सेकेंड कैरेक्टर कैसेंड्रा. कैसेंड्रा इज अ गर्ल हु इज ब्लेस्ड बाय वीनस एंड अपोलो विद ओरेकल. ठीक है, विद द पावर ऑफ ओरेकल इज लाइक शी कैन कॉन्टैक्ट, शी कैन टॉक टू द एंजल्स ऑफ गॉड, शी कैन हैव द मैसेज अबाउट द फ्यूचर, शी कैन टेल अबाउट द विजन्स विद गॉड वॉन्टेड टू टेल हिम, एंड अल्टीमेटली शी हैज टू कन्वे टू द मेन रॉयल प्रीस्ट कैल्कस, एंड कैल्कस इंटरप्रेट द ड्रीम एंड विजन्स एंड यूज टू गिव द मैसेज ऑफ गॉड टू द किंग एंड पीपल. तो शी वॉज एन ओरेकल एंड शी वॉज मैरिड टू एनीस. एनीस कौन है यहाँ पे? एनीस इज बेसिकली द सन ऑफ वीनस. He is the son of Venus and Cassandra was blessed by her that she can tell the future. Alexandros, because King Priam and Hecuba and the complete Troy is worshipping only Apollo and they are not worshipping God Zeus. So God Zeus has given a curse to King Priam that how nice you are, whatever it is, but because you are not worshipping me, so to take the favors of complete Dionysians, you have to give sacrifice from your blood, otherwise your country, the complete empire will fall or will face doom. तो यहाँ पे इसलिए ये जो बच्चा पैदा हुआ है Alexandros, Prince Alexandros, which is the first name of this child, is a cursed one. He is a cursed child. अब क्या है कि when they have the child at home, when Hecuba delivered the child, King Priam sent the news to Cassandra and Hector, then come to the chamber of Hecuba, you have a brother. And when Cassandra came there, when she first saw the child, she started having the visions about him. And she started screaming and crying. King Priam called the royal priest, Calchas. Calchas is the royal priest in the temple of Apollo. He called him. और जब ये वहां आते हैं, he interpreted the visions of Cassandra. What kind of visions Cassandra have? Cassandra visualizes that the door from the doors of every chamber of the palace of Ilium, the black colored blood is flooding out. When they open the door, the complete rooms are filled with the blood. Bloods are flooding out from every door of the chamber of palace, and when the complete family is rushing toward the main door or the main exit of the palace, then as they open the door, the wolves,
were standing there to hunt them. And wolves are the symbol of God's ears. This symbolizes God's ears. It means that God's ears are there to see the doom of Troy. God's ears curse is there and he is angry with them. Because the angry wolves are there to hunt them. They are ready to attack them. So, Calchas is being asked ki, what is the solution. He said you have to sacrifice this child to Zeus, otherwise Zeus will not give the favors to the country. So, obviously King Priam is called as the saint king. He is called as the saint king. Why the saint king? Because he is saintly. He doesn't have any kind of sin in him. His justices was very famous. He do a very fair businesses with all the country. There is no kind of treachery, no kind of greed, no kind of sin is there in the king. So for the well-wishing of the complete country of Troy and the rest of the family, he took the decision that that child should be sacrificed for the sake of the country. So now whom to send for the sacrifice? Being a father, he cannot go. He said it won't be possible for me. Priest won't do it. Hecuba is very weak because she has delivered the child. She cannot do it. Hector is very young for such thing. Then obviously another important person of the country is commander-in-chief. That is Pandarus. Here, Pandarus has a position after the king. Second position kiski hoti hai? Commander-in-chief ki hoti hai. So commander-in-chief kaun hai? Pandarus. But besides being commander in chief, ye kaun hai? Brother of Calchas. Brother of royal priest Calchas. Ye inke brother bhi hai. So obviously his duty is to take that secrets with him. अब इनकी दोनों तरफ से ड्यूटी है जो कैल्कस समझाना चाहते हैं बिकॉज ही इज अ ब्रदर ही अंडरस्टूड द इम्पोर्टेंस ऑफ वर्शिपिंग सेक्रीफाइसेस जो भी पूजा पाठ है उन सबको ये समझते हैं तो कैल्कस मेक हिम अंडरस्टैंड व्हाट टू डू व्हाट नॉट टू डू एंड प्रियम एंड हेक्युबा आर ऑलरेडी वेरी सॉरोफुल एंड दे गेव द ड्यूटी टू द कमांडर इन चीफ दैट नाउ द कंट्री इज इन योर हैंड यू हैव टू सेव हिम तो ये यहाँ पे कैल्कस के सारे ऑर्डर्स को फॉलो करते हैं और कैल्कस यहाँ पे क्या ऑर्डर दे रहे हैं इनको कैल्कस आस्क्ड हिम टू सेक्रीफाइस द चाइल्ड बाय टुक हिम टू माउंट ईडा द सेक्रेट माउंट इन ट्रॉय ओके तो ही आस्क्ड हिम टू टेक द चाइल्ड टू माउंट ईडा द सेक्रेट माउंट एंड throw the child from the peak of the mount to give the sacrifice to God Zeus. कि God Zeus को sacrifice देने का एक ही तरीका है कि इस बच्चे को कहाँ लेके जाया जाए इस बच्चे को Mount Ida की peak पे ले जाके वहां से फेंक दो जैसे Indian mythology में या हम Hindu mythology में देखते हैं तो यहाँ पे भी sacrifices की importance है यहाँ पे भी क्या करते हैं बकरे का या मुर्गे का या किसी किसी जगह पे बहुत सारे लोग भैंसे का गाय का जो भी है वो बलि देते हैं बलि सेक्रीफाइसेस यहाँ पे भी होते आए हैं बड़े बड़े राजा महाराजा वॉर्स पे जाने से पहले भी ये बलि देते थे है ना तो इसी तरीके से और अभी भी वो चलन है लेकिन अब क्या करते हैं बिकॉज ऑफ पेटा एंड ऑल लोग क्या करते हैं बलि की जगह क्या करते हैं कि अपने कुल देवी देवताओं को या किसी भी देवी देवताओं को कुछ करने के लिए क्या करते हैं उस जानवर को उस मंदिर के पास ले जाके छोड़ दिया जाता है कि हम उसको मार नहीं रहे हैं लेकिन हमने वहां छोड़ दिया जैसे इस्लाम के अंदर बलि है तो वो लोग वो करबलि का उनके वहां प्रोसेस होता ही है कि उसमें बलि भी देते हैं एंड वो ईद वगैरह भी होती है बकरा ईद होती है उसके ऊपर बकरों की वो बलि ही होती है टू सेव देयर फैमिली राइट तो फॉर द सेक ऑफ सेविंग पीपल जानवरों की बलि हमेशा से दी जाती थी एंड दैट इज बीइंग टेकन एज अ टोकन फॉर सेफ्टी फ्रॉम गॉड कि गॉड अब हमारी फैमिली को कुछ नहीं करेंगे हमारे कंट्री को कुछ नहीं करेंगे हमारे लोगों को कुछ नहीं करेंगे कम्युनिटी को कुछ नहीं करेंगे वी आर गिविंग अ सेक्रीफाइसेस फॉर टू देम तो यहाँ पे जियस किसकी सेक्रीफाइस दे रहा है इन्हीं के बच्चों की सेक्रीफाइस उसे चाहिए उसके खुद के ओन ब्लड की सेक्रीफाइस उसे चाहिए पैंडरस को बोलते हैं माउंट ईडा की पीक पे जाओ इस बच्चे को वहां से ले जाके इसको फेंकना है इसको जो भी एसेंशियल चीजें हैं बच्चे को तब तक जिंदा रखने के लिए वो दे दी जाती है ये अपना दो दिन तीन दिन चार दिन का जो भी ट्रैवलिंग पीरियड है ये उस बच्चे को लेके माउंट ईडा पे जाता है माउंट ईडा की पीक पे जाता है और इतना टाइम उस बच्चे को साथ में रखने के बाद ही
फेल्ट अ काइंड ऑफ अटैचमेंट कि ये बच्चे को मैं मार नहीं पाऊंगा. ठीक है, इट हैपेंस लाइक वेरी एक ट्विस्ट चाहिए यहाँ स्टोरी में. तो उसके लिए क्या होता है, ये माउंट ईडा पे जाके प्रे करता है गॉड जीसस को एंड इवन माउंट ईडा को भी प्रे करता है, इन्वोक करता है और क्या बोलता है कि सी आई हैव स्पेंट मोर टाइम देन हिज ओन पेरेंट्स, आई हैव स्पेंट मोर टाइम विद दिस चाइल्ड फ्रॉम हिज ओन पेरेंट्स एंड इट इज नॉट इन माई हैंड टू किल द चाइल्ड. नाउ दे हैव आस्क मी टू गिव सेक्रीफाइस, यू आर आस्किंग फॉर द सेक्रीफाइस, आई एम लीविंग दिस चाइल्ड हियर. वो क्या कहता है, उस बच्चे को उस पीक पे एक पत्थर की मतलब वो चट्टान से जैसे होती है वहां पे उस पे लिटा देता है, छोड़ देता है. कहता है फ्रॉम माई साइड दिस इज द सेक्रीफाइस आई एम लिविंग हियर, इफ यू वॉन्ट टू टेक द लाइफ ऑफ दिस इनोसेंट यू कैन टेक दैट, इफ यू वॉन्ट टू स्पेयर दिस इन्फेंट चाइल्ड यू कैन स्पेयर दैट. नाउ इट इज इन द हैंड ऑफ गॉड जीसस एंड माउंट ईडा. कि वो क्या चाहते हैं, वो सेक्रीफाइस देना चाहते हैं, वो इस तरफ लुढ़क जाएगा, खाई में गिर जाएगा, अगर बचाना चाहते हो यहां पे रहेगा, कोई आएगा इसको शायद बचा लेगा. अब इट इज कंप्लीटली ऑन गॉड जीसस, मैं इस बच्चे को यहाँ गॉड जीसस के लिए छोड़ के जा रहा हूं, उसे मारना है मारो, उसे बचाना है बचाओ. आई डोंट नो फ्रॉम द फैमिली ऑफ ट्रॉय, फ्रॉम द रॉयल फैमिली ऑफ ट्रॉय, फ्रॉम द कंट्री ऑफ ट्रॉय, वी आर रेडी टू बेयर द लॉस ऑफ अ चाइल्ड. तो हम इस बच्चे का लॉस झेलने को तैयार है लेकिन अपने हाथ से इसे मारूंगा नहीं, ये यहां पे छोड़ के जा रहा हूं. वो चला जाता है लाइक अ वेरी बॉलीवुड स्टाइल शेफर्ड वाज कमिंग देयर, ही सेव्ड हिम फ्रॉम द वुल्व्स एंड वो चाइल्डलेस होता है, वो उसे ले जाता है और वो उसे क्या नाम देता है, प्रिंस अलेक्जेंड्रोस को वो नाम देता है पेरिस विच इज अ शेफर्ड नेम. ही गेव हिम द नेम पेरिस विच इज अ शेफर्ड नेम एंड ही इज रेजिंग द चाइल्ड लाइक अ शेफर्ड. अब एक प्रिंस अलेक्जेंड्रोस शेफर्ड नाम से शेफर्ड नाम पेरिस के नाम से एक शेफर्ड की तरह ग्रो कर रहा है, वो भेड़ बकरियां चलाता है, वो डेली माउंट ईडा तक जाता है, वहां पे से उन बकरियों को वापस लेकर आता है, वो डेली लाइक फार्मिंग कर रहा है, प्लोइंग कर रहा है, जितनी भी मेहनत के काम होते हैं. तो ही इज फिजिकली वेरी फिट, ही इज फिजिकली फिट, ही इज अ रॉयल ब्लड, ही इज वेरी हैंडसम अट्रैक्टिव, तो ही इज वेरी फेमस अमंग द कंप्लीट शेफर्ड कम्युनिटी ऑफ दैट एरिया, जो भी वो रीजन है, जो भी वो विलेज है उसके अंदर वो बहुत फेमस है कि बहुत हैंडसम है इनका बेटा, बहुत फिजिकली फिट है बिकॉज ही बिलोंग्स टू द रॉयल ब्लड. तो वो काम करने से भी नहीं डरता, उसके फादर इतने मेहनती है तो वो सारे काम करते करते फिजिकली बहुत फिट है. ठीक है, अनदर थिंग. उसके बाद इनका बेटा होता है ट्रॉयलस एंड देन पॉलिग्जेना. पॉलिग्जेना डाइड एट द एज ऑफ 16, इनकी कोई स्टोरी नहीं है. ट्रॉयलस एंड प्रिसीड की स्टोरी हम लोग जानते हैं बट दैट विल कम ड्यूरिंग द टाइम ऑफ वॉर. ओके, नाउ आई हैव टू गिव यू द स्टोरी ऑफ एकिलीज एंड यूलिसिस एज वेल. तो मैं इसे रख करके अब आपको इथाका एंड मार्मिडॉन्स की स्टोरी बताऊंगी. इफ यू वॉन्ट टू नोट इट डाउन यू कैन टेक इन स्क्रीन शॉट सो दैट आई कैन रैप इट. Now the next country, Ithaca. It is also under the rule of Athens. Okay, that means Agamemnon. But who is the king of Ithaca? King Ulysses. King Ulysses or Odysseus, we can say anything, is queen. Penelope, a Spartan lady, inka beta Telemachus. Theek hai, much stories are not here but we should understand that what Ulysses stands for. Ulysses is basically incomplete Iliad. It is a symbol of wisdom and ethics. Theek hai, ye kabhi bhi koi galat decision nahi le rahe. He is very wise, he is a well you know, synchronized person who can take any decision very well, who is a very intellectual person, cannot go against a virtuous man and a very loyal man. So, ये loyalty, wisdom, ethics, virtues को symbolize करते हैं यहाँ पे. जैसे कि हम बाकी kings की बात कर रहे हैं, ऐसे he is also a symbol. ठीक है, because जब when Ithaca came under Athens, so Agamemnon is not taking any decision without consulting Ulysses.
दूसरी कंट्री आएगी मार्मिडॉन्स. मार्मिडॉन्स इज अनदर आइलैंड जो ये भी एथेंस के अंदर ही है अभी, एग्मेमनॉन के साथ ही रिपब्लिक की तरह काम कर रहे हैं, बट बिफोर ऑल दीज वर फ्री कंट्री, बट आर्ट्रॉस और एग्मेमनॉन ने धीरे धीरे इनको कंट्रोल ओवर करा है. तो मार्मिडॉन्स का किंग कौन है? मार्मिडॉन्स का किंग है यहाँ किंग पैलेस. किंग पैलेस इज बेसिकली अ वेरी गुड एंड अ बेस्ट फ्रेंड ऑफ यूलिसिस. किंग पैलेस और यूलिसिस बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं, ठीक है, कि दे आर फाइटिंग टुगेदर और दोनों ने साथ में ही फाइट किया था. पैलेस की उसके अंदर और यूलिसिस दोनों उसके अंदर हार जाते हैं, बट मार्मिडॉन्स को ये सबमिट नहीं करता. बट इथाका को रिपब्लिक बनाने के लिए यूलिसिस मान जाता है बिकॉज ही डोंट वांटेड टू सी मोर डिस्ट्रक्शन. तो वो एथेंस के अंदर अपनी कंट्री को दे देता है, मार्मिडॉन्स नहीं देता. दोबारा जब वॉर होता है तो उसमें पैलेस मर जाता है, ठीक है. बट इसे यहाँ पे इनकी भी पहले हम फैमिली देख लेते हैं. तो किंग पैलेस के साथ है क्वीन थेटिस. क्वीन थेटिस कौन है? क्वीन थेटिस इज बेसिकली नॉट अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, शी इज अ मर्मेड. शी इज अ मर्मेड, अ सी गॉडेस एंड सिस्टर ऑफ, she is a sister of Hera. Hera. So she, Queen Thetis, is a mermaid. She is a sea goddess, really powerful, and she is a sister of Hera. Hera is the first wife of God Zeus. ठीक है, इनकी बहन है थेटिस, मर्मेड है, शी इज वेरी ब्यूटिफुल. एंड गॉड जियस वांटेड टू मैरी थेटिस, बट थेटिस डजंट लाइक गॉड जियस. वो कहती बहुत ही लैचरस एंड स्टूपिड पर्सन है, मुझे से शादी नहीं करनी. वो उसकी बहुत इंसल्ट करती है, सब शादी करने से मना कर देती है. एंड अल्टीमेटली व्हेन गॉड जियस केम टू नो दैट शी फॉल इन लव विद अ ह्यूमन बीइंग, देन ही वॉज थ्रेटन्ड, ही वॉज स्केयर्ड, बिकॉज उसको ये लगा कि एक गॉडेस अगर एक ह्यूमन बींग से प्यार करती है तो द चाइल्ड विल बी डेमी गॉड एंड डेमी गॉड कैन बी अ थ्रेट टू मी. दूसरी बात, थेटिस हेट्स मी, तो इसके बच्चे को ये 100% मेरे अगेंस्ट ट्रेन करेगी और वो मेरा थ्रोन छीनने के लिए मुझसे लड़ाई करेगा. तो ही हैड अ प्लान कि थेटिस का जो भी बच्चा होगा मैं उसे मार दूंगा, ठीक है. और यहाँ पे थेटिस का बेबी कौन है? थेटिस का जो बेटा है दैट इज एकिलीज. थेटिस का बेटा कौन है? एकिलीज, हु इज अ ह्यूमन बीइंग. तो जब थेटिस का बेटा पैदा होता है एकिलीज, उसे से जस्ट पहले बेसिकली पैलेस की डेथ हो जाती है. और मतलब थेटिस के एकिलीज के बर्थ के बाद, एकिलीज के बर्थ के बाद किंग पैलेस की डेथ हो जाती है. बट उससे पहले जब इसका बर्थ होता है और थेटिस केम टू नो दैट माय सन इज नॉट बेसिकली अ डेमिगॉड, ही इज अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, तो शी वाज वेरी स्कैर्ड कि जियस उसको 2 मिनट में मार देगा और जो वो होने नहीं दे सकती थी. तो इसलिए किंग क्वीन थेटिस उसको कहां पे लेके जाती है? एक सेक्रेट हेवनली रिवर है, वहां पे लेके जाती है, दैट मीन्स स्टाइक्स. वो उसे रिवर स्टाइक्स पे लेके जाती है और वहां पे चैंटिंग करते हुए उस बच्चे को, जैसे बच्चा पैदा होता है सिर नीचे पैर ऊपर, उसी तरीके से उसको ड्रॉन करती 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 चैंटिंग्स करती है. और जैसे जैसे वो होली वाटर उसके बॉडी के जिस जिस पार्ट पे लगता चला जाता है, वो पार्ट क्या हो जाता है? इमॉर्टल में चेंज हो जाता है, ठीक है. गॉड जियस गेट टू नो कि किंग थेटिस, क्वीन थेटिस हैज गिवन अ बर्थ टू अ सन. वो उसे देखने के लिए पैलेस जाते हैं, वहां पे देखते हैं कि थेटिस भी नहीं है, उसका बच्चा भी नहीं है. ही यूजेस हिज पावर टू गेट टू नो द लोकेशन. उसे पता लगता है कि वो स्ट्राइक्स पे गई है, उसको यही स्ट्राइक करता है. इट मींस द चाइल्ड इज अ मॉर्टल बट शी मस्ट बी कन्वर्टिंग हिम इनटू इमॉर्टल. तो जब तक ये स्ट्राइक्स पे पहुंचता है गॉड जियस, तब तक वो एकिलीज को पूरा ड्राउन कर चुकी होती है. क्या बचता है? केवल उसके फीट्स बाहर होते हैं और वो उसको उसमें ड्राउन कर ही रही होती है. इतने में गॉड जियस उसकी हील्स को पकड़ के, उसके एंकल एडी उसको पकड़ के उसे बाहर खींच लेते हैं. तो दैट इज द ओनली मॉर्टल पॉइंट फॉर एकिलीज. एकिलीज की पूरी बॉडी पे कहीं पे भी चोट लगेगी तो वो नहीं मरेगा. कहां पे मरेगा? अगर उसके केवल हील्स पे, एंकल पे अगर चोट लगेगी तो ही विल डाई. तो यहां से एक और आपका टर्म निकल कर आता है या फ्रेज निकल कर आता है. जैसे मैंने आपको अभी जितनी भी फ्रेजेस लिखवाई है, आई एम रिकॉलिंग यू. फर्स्ट मैंने फ्रेज आपको लिखवाई थी ओथ ऑफ टिंडेरियस. ओथ ऑफ टिंडेरियस मैंने आपको लिखवाया था एक टर्म.
और उसके बाद अभी तक तो कोई टर्म नहीं आया, सेकंड टर्म आप यहाँ पे लिख लीजिए, एकिलीज हील। ठीक है, ओथ ऑफ टेंडेरियस का मतलब होता है अ वेरी एडमेंट ओथ, ओथ इज नॉट बेसिक, विच इज नॉट सपोज टू टेक, मतलब नो वन कैन थिंक ऑफ टेकिंग सच काइंड ऑफ ओथ, बट बीइंग अ फादर ही हैज टेकन एन ओथ। जैसे कि हम इंडियन लिटरेचर में बोलते हैं भीष्म पितामह की प्रतिज्ञा, उसी तरीके से यहाँ पे दैट इज द ओथ ऑफ टेंडेरियस। ही डिसओन हर डॉटर, ही ब्रोक ऑल द अलायंसेस टू ऑल द चिल्ड्रन, अल्टीमेटली दैट इज द ओथ ऑफ टेंडेरियस, अ वेरी एडमेंट ओथ, अ वेरी एडमेंट डिसीजन। सेकेंड इज एकिलीज ही, इट मीन्स अ मॉर्टल पॉइंट और अ परफेक्ट पॉइंट टू गेट द गोल, दैट इज ऑल्सो से एकिलीज हील, इज लाइक की हिट द एकिलीज हील टू अचीव इट, इट मीन्स की हिट द टारगेट, द मेन पॉइंट टू गेट द सक्सेस, उसको भी क्या बोलते हैं, एकिलीज हील बोलते हैं। दीज आर ऑल फ्रेजेस एंड स्लोगन्स इन योर लिटरेचर जो आपको याद रखने चाहिए। अब यहाँ पे ये एकिलीज हील यू गेट टू नो आफ्टर दैट, जब वो पैलेस को ये बताती है कि आई हैव डन दिस, उसके बाद ही यहाँ पे एग्मेमनॉन ने अटैक किया है। पैलेस इज डाइंग एंड अ डाइंग पैलेस टेक द प्रॉमिस टू यूलिसेस कि यू विल ट्रेन माय सन, यू विल टेक हिम अंडर योर ट्रेनिंग, मेक हिम लाइक यू। लेकिन पूरी प्रेगनेंसी के टाइम में बिकॉज थेटिस वॉज वेरी एंग्री बिकॉज ऑफ द डिस्टर्बेंसेज क्रिएटेड बाय गॉड्स ईयर्स, तो वो सारा एंगर जाता है यहाँ पे, और कहीं ना कहीं पूरे इलियड का, पूरी जो बुक है उसका एक सेंट्रल आइडिया, या आप उसे सेंट्रल थीम बोल सकते हो, ये क्वेश्चन आपका आया हुआ भी है, सेंट्रल थीम ऑफ दिस बुक इज रॉथ ऑफ एकिलीज। ठीक है, सेंट्रल थीम ऑफ इलियड इज रॉथ ऑफ एकिलीज, वो स्टार्टिंग भी इसके एक वॉर में पार्टिसिपेट करने से होती है, जहां पे ये एक बहुत ही माने हुए वॉरियर को मार देता है। ही वॉज फाइटिंग फ्रॉम द साइड ऑफ एग्मेमनॉन, और वहां पे वाई ही वॉज एंग्री बिकॉज ही नेवर वॉन्टेड टू बी इन द एज अ पार्ट ऑफ एग्मेमनॉन्स आर्मी, बट ही हैड टू बिकॉज इसकी कंट्री रिपब्लिक है पैलेस के टाइम से ही, इसीलिए ये लड़ रहा है, बट ये गुस्से में है इन चीजों पे। तो पूरी की पूरी इलियड के अंदर जहां एकिलीज है वहां पे उसका गुस्सा नजर आया है हमें। ठीक है, तो ये हमें जानना हुआ। उसके बाद मार्मिडॉन्स में यहाँ पे और कौन से कैरेक्टर है, यहाँ पे नेक्स्ट कैरेक्टर आएगा आपका पेट्रोक्लीज। पेट्रोक्लीज इज अ कजन ऑफ एकिलीज एंड ही इज अ मेल लव। एकिलीज इज कंसिडर्ड एज अ गे कैरेक्टर, तो ये इसका गे पार्टनर है। दूसरा इसका एक और कजन और पार्टनर आएगा एजिक्स। एजिक्स का टाइटल जाता है द स्टोन मैन, ही इज वेरी स्ट्रॉन्ग एंड ही ऑल्सो पार्टिसिपेटेड इन ट्रोजन वॉर। एजिक्स के लिए बोला जाता है कि ही फाइट विद द थ्रोन्स इन हिज हैंड, वो पत्थर फेंक फेंक के मारता था, और उसी से इसलिए इसको स्टोन मैन कहा जाता है। ये दो इसके कजन थे जो कि जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था। ये आपके मार्मिडॉन्स के कैरेक्टर्स यहाँ पर है। ठीक है, नाउ आई हैव टू रब इट एंड ओके, बिफोर रबिंग इट लेट मी गिव यू वन मोर स्टोरी अबाउट मार्मिडॉन्स। जब पैलेस और क्वीन थेटिस की शादी हो रही थी, तो इस मैरिज ओकेजन के अंदर जितने भी ये क्वीन किंग्स थे, यूलिसिस एंड ऑल, ये तो यहाँ पर आए थे। उसके साथ साथ किंग क्वीन थेटिस के पार्ट पे जियस की पूरी फैमिली आई थी, तो यू शुड अंडरस्टैंड द फैमिली ऑफ जियस। लेट मी राइट इट, गिव मी अ मिनट। इनकी मैरिज में जो कैरेक्टर्स आए थे, गॉड जियस, किंग ऑफ ऑल गॉड्स, हेरा फर्स्ट वाइफ, गॉडेस ऑफ वेल्थ, एथेना सेकेंड वाइफ एंड गॉडेस ऑफ विक्ट्री एंड वॉर, थर्ड इज एफ्रोडाइटे, शी इज अ गॉडेस ऑफ लव एंड ब्यूटी, नेक्स्ट इज एरिस,
फोर्थ वाइफ शी इज गॉडेस ऑफ केओस. हमें केवल इनके बारे में जानना है तो आई हैव रिटन अबाउट ओनली दीज गॉड गॉडेसेस जो कि डायरेक्ट फैमिली है जियस की. जब इनकी शादी में गए तो एफ्रोडाइटे, एथेना, हेरा ये पुरानी वाइफ्स है. हेरा की डायरेक्ट सिस्टर है तो इनको इम्पोर्टेंस मिल रही थी. एरिस इज अ न्यूअर वाइफ, इसको ज्यादा इम्पोर्टेंस नहीं मिल रही थी. शी इज वैसे भी शी इज अ गॉडेस ऑफ केओस तो इसको आदत है हर चीज में प्रॉब्लम ढूंढने की. तो ये यहाँ पे देख रही है कि मुझे इम्पोर्टेंस नहीं मिल रही है, मुझे कुछ मिल नहीं रहा है. गॉड जियस इज एंजॉइंग ऑन हर ऑन हिज ओन एंड वो मुझे प्यार नहीं करते. तो ये यहाँ पे एक गेम खेलती है, एक केओस क्रिएट करने की कोशिश करती है ऑन द नेम ऑफ अ गेम इसकी शादी में. एंड शी पिक्ड अ गोल्डन एप्पल और वो गोल्डन एप्पल को ये ट्विस्ट करती है. शी नेम्ड इट एज एप्पल ऑफ अकॉर्डेंस. She named it Apple of Accordance. A very positive name she gave and she twisted it to God Zeus कि आपको इन तीनों में से जो भी वाइफ सबसे सुंदर लगती है, gave that apple to any of them जो सबसे beautiful हो या you love the wife most. God Zeus समझ जाते हैं कि she is a goddess of chaos. वो यहाँ पे chaos create करने की कोशिश कर रही है, वो problem create करने की कोशिश कर रही है. तो ही नेम्ड इट कि दिस इज नॉट अ एप्पल ऑफ अकॉर्डेंस. उनके अकॉर्डिंग हम उन्हें एक एप्पल दे दें, नो. यू वॉन्टेड टू क्रिएट अ डिस्टर्बेंस तो ही नेम्ड इट एज एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड. एंड दिस इज द फेमस टर्म एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड. एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, डिस्कॉर्ड मतलब टेंशन, सटायर, एनी काइंड ऑफ सरकाज्म, दैट इज डिस्कॉर्ड इन लिविंग वर्ल्ड. तो ये यहाँ पे एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड से बुलाते हैं कि यू आर गॉडेस ऑफ केओस एंड यू वॉन्टेड टू क्रिएट दैट. बट ऑल द वाइफ्स आर वेरी डियर टू मी, ऑल द वाइफ्स आर वेरी लविंग टू मी. आई कैन नॉट मेक अ डिसीजन क्योंकि अभी मैं अगर एक वाइफ को चूज करूंगा तो शायद ऑन अ सेकंड मोमेंट मुझे ये लगे कि मेरी सेकंड वाइफ को मैं ज्यादा प्यार करता हूँ या वो ज्यादा ब्यूटीफुल है. तो माई डिसीजन कैन नॉट बी अ फाइनल वन, दैट चेंजेस अकॉर्डिंग टू माई मूड. तो ये डिसीजन ठीक नहीं होगा. ही सजेस्टेड ऑल द वाइफ्स कि बिसाइड्स टेकिंग दिस डिसीजन फ्रॉम मी, आस्क अ पर्सन हु इज रॉयल फ्रॉम हार्ट, रॉयल फ्रॉम ब्लड बट इज लिविंग अ सिंपल लाइफ. तो ही विल मेक अ चॉइस लाइक अ सिंपल मैन बट हिज चॉइस विल बी रॉयल. जेन्युइन चॉइस होगी उसकी, रॉयल चॉइस होगी. तो उसको जाके पूछो. अब वो पर्सन कौन हो सकता है? पेरिस, because he is a royal blood who is living a simple life, who is living like a shepherd. क्यों उसने ये शर्त रखी? Because he can see the future कि that boy is being sacrificed but he is alive, he is living. और एक time होता है कि 20 years में जो curses होते हैं अगर उन्हें execute properly नहीं किया जाता तो अपने आप lift हो जाते हैं, उसमें God भी कुछ नहीं कर सकते. उसने कहा time is coming, माई कर्स विल एंड विल लिफ्ट बाई इट्स ओन. उसके बाद मैं ट्रॉय का कुछ कर नहीं पाऊंगा बट आई नीड टू गिव इट अ सेकेंड चांस. बट अब वो सेकेंड चांस उसके पेरेंट्स को नहीं दे सकता. क्यों नहीं दे सकता उसके पेरेंट्स को? क्योंकि उन्होंने अपना काम किया. दे आर लिविंग, यू नो, दे आर नॉट लिविंग विद देयर चाइल्ड, दे आर लिविंग इन सेपरेशन विद देयर ओन ब्लड. दे हैव मेड द डिसीजन, दे हैव मेक their love sacrifice, they have sent him for it me. तो फिर उनके लिए वो grief में रह रहे हैं कि उन्होंने एक बच्चा मुझे sacrifice कर दिया है but I didn't get the sacrifice. तो अब वो जो बीच में है that is the person and the person is able to take his own decision. अब हम choice किसको देंगे? Paris को देंगे. और वो जो Paris है उसका जो judgment होगा that will be the डिसीजन मेकर, दैट विल बी द फाइन, मतलब डिसाइसिव पॉइंट फॉर द फेट ऑफ ट्रॉय. यहाँ पे ये डिसीजन लिया जाता है कि केवल उसी का डिसीजन फेट ऑफ ट्रॉय को डिसाइड करेगा. तो एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड इज अनदर टर्म दैट मीन्स सेटेरिकल सिचुएशन क्रिएटेड. इफ समवन इज गिविंग यू अ गिफ्ट टू टीज समवन दैट इज कॉल्ड एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड. ठीक है, उसको इस तरीके से बोला जाता है कि इफ समवन इज गिविंग इट टू लाइक सटायर अदर पीपल टू गिव अ सरकैज़म, टू गिव अ कमेंट ऑन अदर पीपल, दैट इज कॉल्ड एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड. ओके, तो मीनिंग समझ लीजिएगा इन टर्म्स के. नाउ लेट्स कम बैक टू द स्टोरी. ये तीनों के तीनों कहां पे जाते हैं? इट्स बीन इयर्स नाउ. पेरिस इज ऑल्सो बिकमिंग 20 इयर्स ओल्ड, ही इज एन एडल्ट मैन, मोर मतलब अराउंड 20.
they came to Ida. They found Paris in a cave in Mount Ida. They went there and asked Paris to take the decision. अब पेरिस को जो डिसीजन लेना है दैट इज टर्म एज जजमेंट ऑफ पेरिस अनदर टर्म दैट इज नोन एज जजमेंट ऑफ पेरिस. जजमेंट ऑफ पेरिस इज अ फ्रेज विच मीन्स अ वेरी टफ डिसीजन वेयर द चांसेस ऑफ लूजिंग इज मोर and but one has to take the decision. You doesn't have any idea about the thing but you have to choose something, that is called judgment of Paris. So yahan pe Paris ko ye teenon jati hai aur usko wo apple deti hai ki you have to present this apple to someone who is the most beautiful aur ye use temptation deti hai. Hera kehti hai ki if you will choose me then I will give you the wealth of the world. Athena kehti, if you will choose me, I will give you a never ending victory in all the wars. Aphrodite kehti, if you will choose me, then I will give you the most beautiful women of the world. And she showed her the face of Helen. Ab being a common man, wo sochta hai, mujhe pure world ki wealth bhi mil jayegi, to bhi I cannot be a king. I have to be a common man. I will be a shepherd only. A shepherd ko pure world ki wealth ka kya lena dena hai? कितने भेड़ बकरी और खरीद लूंगा. विक्ट्री, आई एम नॉट अ सोल्जर, आई एम नॉट अ रॉयल पर्सन, आई एम नॉट अ कोर्टियर, व्हाट विल आई डू विद द विक्ट्री, मेरे काम की चीज नहीं है. तो इट्स बेटर टू टेक हेलन बिकॉज शी इज द मोस्ट ब्यूटीफुल वुमेन एंड आई कैन शो हर दैट विल बी लाइक अ ट्रॉफी वाइफ फॉर मी. द मोस्ट ब्यूटीफुल वुमेन ऑफ द वर्ल्ड विल बी माइन. आई विल टेक केयर एंड पीपल. आई एम द मोस्ट हैंडसम पर्सन इन द होल कम्युनिटी. आई एम द मोस्ट चार्मिंग पर्सन इन द होल कम्युनिटी. सो आई डिजर्व हर. तो वो एफ्रोडाइटे को चूज करता है एंड दैट चूजिंग अ फीमेल इंस्टेड ऑफ शिवलरी विक्ट्री ब्रेवरी और वेल्थ दैट सिंबलाइजेस लस्ट विच इज अ सिन. और यहां पे वो क्या करता है, इस सिन को चूज करने से ही चूज ही हैज चूजन द डूम, ही हैज चूजन द फेट ऑफ ट्रॉय दैट इज to be doomed. Now the next plan of Zeus is to implant Paris into the palace. अब वो उसके लिए plan करता है. Paris यहाँ पे जब shepherds को चरा के ये decision लेके घर आता है तो one day he find that two kingsmen are taking away his bull. जब वो उनसे question करता है तो उसको बोला जाता है कि this bull is the most beautiful bull in the complete region. तो हमारे यहाँ पे पैलेस के अंदर स्पोर्ट्स चल रहे हैं, उन स्पोर्ट्स में जो विनर होगा उसको ये गिफ्ट दिया जाएगा, दैट विल बी द विनर्स गिफ्ट. तो कहता है नहीं, इट इज माय बुल. द किंग्समैन सेड यू कैन टेक द प्राइस फॉर इट. ही सेड इट इज नॉट फॉर सेल. तो ही सेड इफ यू वांट टू टेक हिम बैक देन यू हैव टू पार्टिसिपेट इन द स्पोर्ट्स. वो वहां पे ट्रॉय चला जाता है स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए. जैसे ही वो वहां जाता है एंड ही वॉज प्लेइंग द गेम, कैसेंड्रा उन्हें देख के पहचान जाती है. शी स्टार्टेड स्क्रीमिंग दैट ही इज प्रिंस अलेक्जेंड्रोस. ही स्टार्टेड हैविंग द शी स्टार्टेड हैविंग द सेम काइंड ऑफ विजन्स. शी स्टार्टेड स्क्रीमिंग दैट आवर सैक्रीफाइस वाज नॉट अ सैक्रीफाइस. अल्टीमेटली इधर इसके शेफर्ड फादर को पता लगता है कि वो स्पोर्ट्स के लिए पैलेस गया है. वो भी वो रॉयल क्लोथ लेके जाता है कि किसी तरह मैं अपने बच्चे को बचा लूं. और ये सारी स्टोरी सामने आती है किंग के. दे गेट टू नो कि आवर चाइल्ड इज स्टिल अलाइव. हेक्यूबा एंड प्रियम बिकम वेरी इमोशनल. दे आस्क क्वेश्चन फ्रॉम कैलकस कि ये सब क्या हुआ. कैलकस कहता है आई डोंट नो बट द ट्रूथ इज दैट गॉड ज़ियस इज स्टिल अनॉयड. बट प्रियम एंड हेक्यूबा को उनका बेटा इतने सालों बाद मिला है एंड दे कैलकुलेटेड कि 20 साल जिंदा रहने के बावजूद भी ट्रॉय का कभी कुछ हुआ नहीं. तो ऑल दिस इज अ मिथ एंड वी शुड टेक आवर सन बैक. वो अपने बेटे को दोबारा पैलेस में ले लेते हैं, सारा ट्रूथ सबको बताते हैं. एंड बट हेक्टर एंड कैसेंड्रा डजंट बिलीव दैट कि ऐसा कुछ हो सकता है. वो फिर भी कैलकस और कैसेंड्रा की बात पे बिलीव करता है हेक्टर. एंड ही मेड अ प्लान. ही मेड अ प्लान कि जो मैनेलॉस एंड हेलेन की शादी का इन्विटेशन आया हुआ है, सब जगह आया है, तो ट्रॉय भी गया था वहां पे. हम पैरिस को भेज देते हैं बिकॉज एग्मेमनॉन ऑलवेज वॉन्टेड टू हैव ट्रॉय. वो कुछ ना कुछ ऐसा करेगा कि हमारे यहां से गए हुए गेस्ट और मैसेंजर को मारेगा. तो क्यों ना उसमें हम पेरिस को भेज दें. ही विल बी सैक्रीफाइज एंड वी विल गेट अ मोटिव टू अटैक ऑन एथेंस.
हमारे पास एक राइट फुल मोटिव होगा अटैक करने का एथेंस पे, और एथेंस हमारा कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। वो ये प्लान करते हैं, प्रियम और हेक्यूबा को किसी तरीके से फ्लैटरी करके उन्हें कन्विंस भी कर लेते हैं कि दिस इज द बेस्ट वे टू इंट्रोड्यूस आर न्यू प्रिंस टू द कंप्लीट एजियन रीजन इन वन गो, कि वहां पे सारे किंग्स हो गए, उनको एक ही साथ हम अपने नए प्रिंस से इंट्रोड्यूस करवा देंगे कि हमें अपना हमारा बेटा वापस मिल गया है, और इसे लेके जाते हैं। वो वहां लेके जाते हैं, एफ्रोडाइटिस मैजिक वॉज ऑलरेडी देयर, उसने पेरिस को तो हेलन की शक्ल दिखाई दी थी, साथ में व्हेन हेलन वॉज प्रेइंग टू द गॉड एंड गॉडेसेस कि प्लीज शो मी द फेस ऑफ द पर्सन हु विल लव मी मोस्ट इन द वर्ल्ड, वो उसे भी एफ्रोडाइटिस उसे भी पेरिस का फेस दिखा देती है। अब यहाँ पे हम लोगों ने जो स्टोरी देखी थी उसमें क्या था, मेनेलॉस और हेलेन की शादी फिक्स हुई थी विद द कंडीशन ऑफ एग्मेमनॉन। तो अब फिर से हम लोगों की स्टोरी मैच हो रही है, क्यों, क्योंकि ट्रॉय के अंदर पेरिस वापस आ चुका है, ही इज द डिसीजन इज बीइंग टेकन टू सेंड हिम टू लेकोनिया टू अटेंड द मैरिज। सो लेट्स स्टार्ट विद देयर, ये मैं सारा रब करके मैं वहीं से स्टोरी स्टार्ट कर रही हूँ, सो दैट अब हमारी स्टोरी एक साथ मूव कर सकती है। ठीक है, गिव मी अ मिनट सो दैट आई कैन रब इट ऑल। ठीक है, अब हम लोग यहां पे स्टार्ट करते हैं लेकोनिया। लेकोनिया में चल रहा है द मैरिज फीस्ट ऑफ मेनेलॉस एंड हेलेन। अब ही हैज टू सेव हेलेन फ्रॉम द कंडीशन, तो वो हेलेन को एक कंडीशन देता है, यू हैव टू कम नेकेड इन योर मैरिज फीस्ट। ठीक है, क्यों वो ये कहता है, बिकॉज ही इज ऑल्सो कनिंग, ही नो हिज ब्रदर, अगर उसको एक चांस मिला तो वो हेलेन को बहुत ज्यादा टीज करेगा, उसको रेप करेगा, उसको फिजिकली बहुत टॉर्चर करेगा। तो उसने कहा कि ठीक है, इसने कंडीशन ये रखी कि एवरीवन हैज टू एंजॉय द ब्यूटी, बट हाउ, ये नहीं कहा है। तो ही आस्क्ड हेलेन टू कम नेकेड इन फ्रंट ऑफ ऑल द किंग्स, दे कैन एंजॉय योर ब्यूटी विदाउट टचिंग यू। बट हेलेन ये वो चीज नहीं समझती, शी इज अ बिट इमैच्योर, वो नहीं समझती कि उसके हस्बैंड क्या करना चाहते, क्योंकि उसके हस्बैंड ने उसे रीजन दिया भी नहीं है, उसे समझाया भी नहीं है, तो वो समझेगी भी कैसे। इसलिए वो नाराज है, बट शी हैज टू फॉलो द ऑर्डर। उसकी जो सिस्टर है क्लाइंटेमिस्ट्रा, वो भी उसे ये बोलते हैं कि द ग्रीक्स आर लाइक दैट, जो ये कह रहे हैं वो मानो, अदरवाइज दे कैन, इट कैन बी एनीथिंग, द कॉन्सिक्वेंसेज कैन बी एनीथिंग। तो उन्हें ये चीज कही जाती है, अल्टीमेटली शी एग्रीड, शी केम देयर एंड इन द मैरिज फीस्ट इटसेल्फ शी मेट पेरिस, और वहां पे दोनों की स्टोरी स्टार्ट होती है। आफ्टर द मैरिज शी वॉन्टेड टू टेक हर लाइफ बट पेरिस सेव्ड हर। वहां ये मिलते हैं, दे शेयर द इमोशनल बॉन्डिंग, शी टोल्ड हर स्टोरी टू पेरिस, पेरिस टोल्ड हिज स्टोरी टू हर, दोनों के इमोशनल के साथ साथ फिजिकल बॉन्ड स्टार्ट होता है, दे स्टार्टेड इन अफेयर एंड शी सेड कि आई एम नॉट सेटिस्फाइड विद द हस्बैंड, बिकॉज हस्बैंड मेरे से बात नहीं कर रहा या कुछ भी नहीं कर रहा। आफ्टर टू थ्री डेज व्हेन द किंग्स स्टार्टेड गोइंग बैक टू देयर ओन पैलेसेस आफ्टर अटेंडिंग द मैरिज फीस्ट, मेनेलॉस अपनी वाइफ के पास जाता है, तब उन्हें सारे सच बताते हैं एंड टू कन्विंस हेलेन, वो उन्हें ये भी ट्रूथ बता देता है कि एग्मेमनॉन इज प्लानिंग टू किल द न्यू प्रिंस पेरिस, वो ट्रोजन प्रिंस पेरिस को भी मारने की कोशिश कर रहा है। इसमें हेलेन को इंटरेस्ट था और वो यहाँ पे सारे की सारी चीजों को सुनने की समझने की कोशिश करती है एंड शी कन्विंसेस मेनेलॉस की ठीक है आई एम फाइन नाउ, मुझे सारी चीजें बता दी है नॉर, वो थोड़ा सा ड्रामा करती है एंड ही थेफ्ट द रिंग ऑफ मेनेलॉस, उसी को वो गेट पास बना के सब जगह घूमती है और वापस से पेरिस के चैम्बर में जाके उन्हें सच बताती है इन अ मिडनाइट, और उसे किसी तरीके से सेव करके, उसके सारे लोगों को किसी तरीके से सेव करके एजियन पोर्ट पे लेके जाती है, सो दैट दे कैन सेव देयर लाइफ, वो वापस वहां से भाग जाए और अपनी लाइफ बचा ले एग्मेमनॉन से। पेरिस यहाँ पे उनके सामने एक चॉइस रखता है कि वेन देयर वॉज नो मिस्टेक, तब एग्मेमनॉन तुम्हारे साथ ये सब कुछ करना चाह रहा था, तब तुम्हें लेके वहां पे खड़े रहने की पनिशमेंट मिली थी, और अब तुम्हारी गलती है, ऐसा तो हो नहीं सकता किसी ने देखा ना हो, तब तुम क्या करोगी, दे कैन डू एनीथिंग विद यू, तो वो उसे थोड़ा सा डराता है एंड ही ऑल्सो सेड कि माई फादर माई कंट्री इज वेरी नाइस रियली दे विल एक्सेप्ट यू, तो तुम मेरे साथ चलो। हेलेन भी वो ऑफर एक्सेप्ट करती है, वो ट्रॉय आ जाती है। अब यहाँ हेक्टर इज एक्सपेक्टिंग कि मुझे न्यूज मिलेगी कि पेरिस इज डेड, लेकिन उन्हें न्यूज क्या मिलती है, पेरिस इज कमिंग विद बाय स्टीलिंग द वाइफ ऑफ मेनेलॉस, तो वो यहाँ पे वो सामान लेकर आ गए जिसकी वजह से ट्रॉय का फॉल होगा। ठीक है, तो हियर कम्स द रीजन फॉर द फॉल ऑफ ट्रॉय, फर्स्ट रीजन यहाँ पे क्रिएट हो जाता है फॉर द फॉल, जो कि हम इतनी देर से वेट कर रहे थे, दैट हाउ पेरिस एंड हेलेन इलोप्ड, पेरिस एंड हेलेन इलोप्ड।
ठीक है, ये यहाँ पे इलोप करके ट्रॉय आ जाते हैं एंड दे टोल्ड द कंप्लीट स्टोरी टू किंग प्रियम। किंग प्रियम यहाँ पे हेलन की स्टोरी सुनता है कि उसके फादर ने उससे स्पार्टा का टाइटल ले लिया है। He gave him the title and she accepted it and now then onward she is known as Helen of Troy. She is known as Helen of Troy. इसलिए हम हेलन को ट्रॉय से सिंबलाइज करते हैं। डॉक्टर फॉस्टस में भी जब उसे मिलना होता है हेलन से तो वो ट्रॉय विजिट करता है, ना कि स्पार्टा ना कि एथेंस। ठीक है, तो she is known as Helen of Troy. और आफ्टर दैट मेनेलॉस, एग्मेमनॉन, एवरीवन गेट टू नो द ट्रूथ। दे डिक्लेयर द वॉर, वो यहाँ पर आते हैं और ये वॉर जो होती है आपकी ट्रोजन वॉर, वो कितने साल चलती है? 10 years चलती है। ट्रोजन वॉर यहाँ 10 years चलती है। इस केस पे डिफरेंट बैटल्स होते हैं, डिफरेंट चीजें होती हैं, बट इसको जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज और रह गई है, वो ये है कि हमें एग्मेमनॉन की फैमिली को और देखना है, क्योंकि माइसिनी अनदर अगर हम देखते हैं कंट्री या रिपब्लिक इज माइसिनी, इसका किंग है किंग एग्मेमनॉन। क्वीन क्लाइंटेमेंस्ट्रा, और इन दोनों के जो बच्चे हैं दैट इज फर्स्ट इज इलेक्ट्रा, ओरेस्टिस एंड इफिजीनिया। द रीजन बिहाइंड टेलिंग दिस स्टोरी इज कि ये वॉर स्टार्ट होने से पहले एग्मेमनॉन भी अपने ओरेकल को, अपने हाई प्रीस्ट को बुलाता है कि आप फ्यूचर बताइए कि अगर मैं ये करता हूं तो क्या होगा, ये वॉर डिक्लेयर करते हैं तो क्या होगा। तो वो यहाँ पे बताता है कि एवरीथिंग इज इन फेवर बट ओनली गॉडेस आर्टेमिस इज नॉट इन फेवर टू यू, एंड आर्टेमिस इज गॉडेस ऑफ विंड एंड फॉरेस्ट। तो उन्होंने कहा वो आपके सारे शिप्स को डिस्ट्रॉय कर देंगे बिकॉज शी इज अनॉयड, और हर डिजायर इज इफ यू विल गिव द सेक्रीफाइस फ्रॉम योर ओन ब्लड देन ओनली शी विल बी कन्विंस्ड। तो एग्मेमनॉन उनकी बातों को मानता है, उनसे एक प्रॉमिस लेता है कि इफ आई सेक्रीफाइस माय ब्लड देन आई वांट द फेवर ऑफ योर विंड टिल द वॉर एंड। वो उन्हें ये प्रॉमिस देती है, ही सेक्रीफाइस्ड हर डॉटर इफिजीनिया हु इज अ 8-year-old गर्ल, वो खुद अपने हाथों से इनको सेक्रीफाइस कर देता है स्लॉटर टेबल पे ले जाके विदाउट टेलिंग इट टू क्लाइंटेमिस्ट्रा। क्लाइंटेमिस्ट्रा को बिना बताए अपनी छोटी बेटी को ले जाके आर्टेमिस को वो सेक्रीफाइस कर देता है। दैट वाज द मोस्ट ब्रूटल एक्ट ऑफ द कंप्लीट स्टोरी बिकॉज इस एक्ट की वजह से क्लाइंटेमिस्ट्रा वेंट अगेंस्ट एग्मेमनॉन एंड बिकम रिवेंजफुल। वो केवल इस एक्ट की वजह से इनसे रिवेंजफुल हुई थी, जिसकी वजह से क्लाइंटेमिस्ट्रा ने एग्मेमनॉन को मार दिया था। इलियड के अंदर ही ये चीज दिखाई गई है। अब ये 10 ईयर वॉर चलती है, बहुत सारी बैटल्स होती हैं, जिसके बैटल के अंदर ट्रॉयलस एंड क्रिसीड का भी एपिसोड आता है। ट्रॉयलस की डेथ होती है, ट्रॉयलस की डेथ के अगेंस्ट में हेक्टर वॉर डिक्लेयर करते हैं, जिसमें एकिलीज नहीं जाते, उनके कजन पेट्रोक्लीज चले जाते हैं एंड ही वॉज किल्ड बाय हेक्टर। हेक्टर के इस एक्ट के बाद एकिलीज उन्हें ड्यूएल के लिए कॉल करते हैं एंड हेक्टर वॉज किल्ड, ही वॉज इंसल्टेड बाय हिज बॉडी, डेड बॉडी वॉज इंसल्टेड बाय एकिलीज, देन डाइंग हेक्टर कर्स्ड हिम दैट यू विल बी किल्ड बाय द कावर्डेस्ट पर्सन इन योर माइंड। उसके अकॉर्डिंग, एकिलीज के अकॉर्डिंग पेरिस इज द कावर्डेस्ट पर्सन, तो इसकी डेथ पेरिस से होती है। और एक लास्ट टर्म जो आपके इसमें आएगी, जितनी भी फ्रेजेस हमने करी उसमें एक फ्रेज और आ जाएगा, ट्रोजन हॉर्स, दैट इज द लास्ट फ्रेज। ट्रोजन हॉर्स का मतलब है द डेडलीएस्ट एलिमेंट इन टू द सिटी विच कॉजेज ओनली डिस्ट्रक्शन। ये आपके एक कंप्यूटर वायरस का भी नाम है, ट्रोजन हॉर्स। अगर ये वायरस आपके कंप्यूटर में आ जाता था तो वो कंप्यूटर का पूरा मदरबोर्ड या सिस्टम खत्म ही हो जाता था, वो रिपेंडेबल नहीं होता था। सिमिलरली जब ट्रोजन हॉर्स इन्होंने ग्रीक्स ने बना के छोड़ा था, वो अपोलो का सिंबल समझ के इन्होंने किंग प्रियम ने उसे अपनी सिटी में ले लिया था और उसको अपोलो के टेंपल के बाहर रख दिया था बिना किसी की बात माने। हेक्टर वॉज ऑलरेडी डेड, जो कि एक वाइज डिसीजन नहीं ले पाए थे। पेरिस ने कहा था कि वी शुड बर्न इट, लेकिन पेरिस की बात प्रियम ने मानी नहीं थी, उसे अपोलो के सामने ऑफरिंग की तरह ले गए थे। उसके लिए उन्होंने फोर्ट की दीवारें भी तोड़वा दी थी और दैट बिकम द सिंबल ऑफ डिस्ट्रक्शन, क्योंकि इसी में से सारे सोल्जर्स निकल कर आए थे। अल्टीमेटली उन्होंने
सिटी पे अटैक किया था. इट वॉज डिस्ट्रॉयड, इट वॉज पुट टू फायर, एवरी वन वॉज डेड एंड एग्मेमनॉन किल्ड एवरी वन. And Helen was captured by Agamemnon. Menelaus was seized by Agamemnon and he raped Helen. He made him his slave. And the message was sent to Clytemnestra at the end that we have won over the war after 10 years. You should come here to take to attend the coronation because you will be the queen of Trojan. So aapko yahan aana hai. जब क्लाइटेमनेस्ट्रा को ये मैसेज मिलता है, वो ट्रॉय आती है, वो देखती है कि उसके चैम्बर में हेलेन एक स्लेव की तरह बैठी हुई है. एंड एग्मेमनॉन इज सो क्रूअल कि जैसे ही वो क्लाइटेमनेस्ट्रा को देखते हैं, ही ऑर्डर्ड हेलेन टू गिव हिम असिस्टेंस इन टेकिंग बाथ. और हेलेन को वो करना पड़ता है क्योंकि हेलेन क्लाइटेमनेस्ट्रा को नोट नहीं कर रही थी. शी वॉज जस्ट बाउंड देयर एज अ स्लेव. वो एग्मेमनॉन को वहां पे बाथ बेडिंग के लिए सपोर्ट करने जाती है, तो वो क्लाइटेमनेस्ट्रा के सामने ही उनको रेप करते हैं. शी वॉज क्राइंग, शी वॉज यू नो पेनफुल. क्लाइटेमनेस्ट्रा को ऑर्डर करते हैं. इसके बाद एग्मेमनॉन वहां पे ही नो की ही शी इज वॉचिंग एवरीथिंग. और उसके बाद सामने ही उसको इंसल्ट करते हुए बोलते हैं कि गो एंड गेट रेडी फॉर द कोरोनेशन, आई एम कमिंग. वो कोरोनेशन के लिए रेडी होती है, कोर्ट में पहुंचती है और कोर्ट में सारे कोर्टियर्स जहां पे यूलिसिस खड़ा हुआ है और भी बहुत सारे एजियन किंग्स खड़े हुए हैं, बहुत सारे कोर्टियर्स खड़े हुए हैं, ग्रीक एथेनियन कोर्टियर्स खड़े हुए हैं और एग्मेमनॉन का कोरोनेशन होने वाला है. वहां पे उन सबके सामने पूरी कोर्ट में क्लाइटेमनेस्ट्रा किल्ड एग्मेमनॉन. दैट वॉज द वेरी बोल्ड एंड मैनली एक्ट शी डिड बिकॉज शी इज अ स्पार्टन लेडी, शी डजंट फियर. So there is no fear in her heart. She killed Agamemnon in front of everyone. Okay, that was the revenge of Clytemnestra, and that is being shown as an end. Helen का इसके बाद क्या होता है, Menelaus का क्या होता है, Paris का क्या होता है, no one knows. क्योंकि ये mythical story है, इसका कहीं पे भी कोई एक proper end दिया नहीं गया है. We should just know कि yes, this was the end. क्योंकि इसके बाद जो story चलती है वो यही है कि Electra took the revenge from Clytemnestra for the death of Agamemnon. And Clytemnestra took the revenge for the death of Iphigenia and insult of Helen. But she also denied to accept Helen. टेक हेलन टू माई सीनियर एथेंस. वो कहती है मैं तो तुम्हें लेके नहीं जाऊंगी, तुम्हें जहां जाना है वहां जा सकती हो. बिकॉज नाउ आई एम ऑल्सो सॉरोफुल, दिस ऑल हैपन बिकॉज ऑफ यू. इफ यू वुडंट हैव टेकन सच डिसीजन ऑफ एलोपमेंट विद पेरिस, देन इट वुड नॉट हैव हैपेंड. तो ये सब कुछ होता ही नहीं, इसलिए वो ये स्टोरी यहीं पे खत्म होती है. दिस इज कंप्लीट इलियड. इन आर नेक्स्ट लेक्चर आई विल गिव यू द स्टोरी ऑफ ओडिसियस, द सेकेंड वर्क ऑफ Homer. All the best and stay tuned. Subscribe our channel so that you won't lose any of the lecture in the link. Bye bye. Take care.